Hello students, today we are going to start a new chapter of physics, chapter number 6 for class 11. The name of the chapter is Work, Energy and Power. The three main portions of the physics like work, energy and power is covered in this chapter. So start with the first topic, it is work. Now, how can we define a work? In general, routine language, we are most probably talk about the work. In general language or in routine language, what is work? Work is the energy transfer to or from a system by a force that act on it. Agar koi system mein ya system mein se energy transfer ho rahi hai, तो हम रूटीन लैंग्वेज में उसको वर्क बोलते हैं. ओके, नाउ व्हाट इज एनर्जी? एनर्जी को ऐसे हम डिफाइन कर सकते हैं, एनर्जी इज द एबिलिटी टू डू अ वर्क. जो वर्क करने की सिस्टम की जो एबिलिटी है उसको हम एनर्जी बोलेंगे. ओके, बट इन फिजिक्स द मीनिंग ऑफ वर्क इज स्पेसिफिक. इन फिजिक्स द मीनिंग ऑफ वर्क इज स्पेसिफिक. In physics, work is represents a measurable change in a system caused by a force. अगर force लगने से कोई system में change आ रहा है तो हम उसे बोलेंगे कि work हो रहा है, then work is done. For understanding this concept, here I represent one figure. Upper portion of the figure, उसमें क्या है कि वन मैन इज पुश अ वॉल बट नो डिस्प्लेसमेंट इज डन ओवर देयर. दैट्स व्हाई वी कैन से दैट नो वर्क इज हैपन. एंड इन सेकंड मतलब बॉटम फिगर, अ मैन पुशिंग अ फोर्स ऑन अ वॉल एंड लिटल बिल डिस्प्लेसमेंट इज ओवर देयर. इफ द डिस्प्लेसमेंट इज लिटल बिट, then we can say that the work is done over here. तो सिर्फ फोर्स लगाने से वर्क नहीं होता जब तक के डिस्प्लेसमेंट नहीं होता. इफ वी अप्लाई फोर्स ऑन अ बॉडी एंड वी गेट डिस्प्लेसमेंट, देन वी कैन से दैट द वर्क इज डन ओवर देयर. फॉर क्लियर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ वर्क, वी डिफाइन द वर्क एज a force acting upon an object to cause a displacement. Mathematically, the work can be expressed by following equation. We already know that work W is equal to force into displacement, where F is equal to force and D is equal to displacement. If the force is act at an angle, agar koi force angle through lag raha hai, then we use the equation W work is equal to F into D cos theta. F into D cos theta. If the force is parallel acting, then angle is 0. That's why cos 0 is equal to 1. But if we apply a force through an angle, we use the equation W is equal to F into D cos theta, where F is equal to force, D is equal to displacement, and angle theta is between the force and the displacement vector. Now we have a two case for applying a force. Either we apply a force in a parallel direction according to the distance, and second case, if we apply a force at an angle to an object. Pehle hum first case देखते हैं. यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है, ओके, वो डिस्प्लेसमेंट के पैरेलल, मतलब कि यहाँ पे जो एंगल होगा वो एंगल ज़ीरो होगा. यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हो कि यहाँ पे एक स्मॉल कार इंडिकेट की है, उस पर हम पैरेलली मतलब कि ज़ीरो डिग्री पे हम फोर्स लगाएंगे. व्हाट विल बी हैपन आप देखोगे, इफ़ वी अप्लाई अ फोर्स इट विल मूव लाइक दैट. हियर what equation of work we use W is equal to F into D. Now what is W over here?
Here W is a work. What is the unit of work? The unit of work is joule. What is F is indicate? F is indicate for force, and the unit of force is Newton. What is D? D is a distance or displacement and measure in meter. अभी हम सेकंड केस देखेंगे. सेकंड केस क्या है? पहले केस में हमने फोर्स लगाया पैरेलल डायरेक्शन में, मतलब के कोई एंगल थ्रू नहीं लगाया, एंगल था 0 डिग्री. अभी हम वर्क फाइंड आउट करेंगे. कब? जब फोर्स लगाएंगे थ्रू एन एंगल, फोर्स एट एन एंगल टू अ डिस्टेंस. यहाँ पे एक इंसान वर्क कर रहा है, ओके, तो यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है थ्रू एन एंगल लग रहा है. आप क्लियरली इसको समझ सकते हो, ओके. जब भी आपको याद रखना है, जब भी फोर्स थ्रू एन एंगल लग रहा है तब आपको यूज़ करना है इक्वेशन W इज इक्वल टू एफ डी कॉस थीटा, वेयर W इज ए वर्क, यूनिट ऑफ वर्क इज जूल. व्हाट इज F? F इज अ फोर्स, यूनिट ऑफ फोर्स इज न्यूटन. व्हाट इज D? D इज अ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट मेजर इन मीटर. एंड व्हाट इज थीटा? थीटा इज अ एंगल बिटवीन द फोर्स एंड अ डिस्प्लेसमेंट. नाउ फॉर क्लियर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द वर्क एंड वर्क डन कैलकुलेशन, हियर आई रिप्रेजेंट अ थ्री डायग्राम, डायग्राम ए, डायग्राम बी एंड डायग्राम सी. डायग्राम ए में क्या है कि फोर्स 100 न्यूटन का लग रहा है कोई ऑब्जेक्ट पे, ओके. जो ऑब्जेक्ट का जो मास है वो है 15 kg, ओके. और जो डायरेक्शन है वो है हॉरिजॉन्टल एक्सिस में फोर्स लग रहा है फॉर फिगर, और यू कैन से दैट फॉर डायग्राम ए. सेकंड डायग्राम में क्या लग रहा है? 100 न्यूटन फोर्स इज अप्लाइड एट एन एंगल ऑफ 30 डिग्री. यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है वो 30 डिग्री के कोई एंगल पे फोर्स लग रहा है. यहाँ पे जो मास है वो 15 kg ही है, ओके. और उसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो, और डिस्टेंस कितना वो हमको मिला है, 5 मीटर का डिस्टेंस हमको वर्क डन के लिए यहाँ पे दिया है. थर्ड केस है डायग्राम सी. यहाँ पे आप देख सकते हो 15 kg का कोई ऑब्जेक्ट है, उसको हम अपवर्ड डायरेक्शन में उसको उठा रहे हैं. तो यहाँ पे तीनों कंडीशन में, डायग्राम ए, डायग्राम बी और डायग्राम सी में, हम कैसे वर्क डन फाइंड आउट करेंगे? तो पहले केस के लिए, डायग्राम ए के लिए, कि जहाँ पे फोर्स हॉरिजॉन्टल एक्सिस में लग रहा है, मतलब के पैरेलल टू अ डिस्प्लेसमेंट, देन वी यूज द इक्वेशन फर्स्ट वन, W इज इक्वल टू एफ इंटू डी. यहाँ पे जो F फोर्स है वो 100 न्यूटन है, डिस्प्लेसमेंट मिला है 5 मीटर, ओके. देन वी गेट द आंसर ऑफ 500 न्यूटन इंटू मीटर. फॉर डायग्राम बी, डायग्राम बी में क्या है? फोर्स यहाँ पे लग रहा है थ्रू एन एंगल. कितना एंगल है? 30 डिग्री है. डिस्प्लेसमेंट मिला है 5 मीटर. देन वी फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ W इज इन टर्म्स ऑफ एफ डी कॉस थीटा. थीटा की जगह पे 30, एफ डी कॉस 30 डिग्री. एफ की वैल्यू है 100 न्यूटन, डी की वैल्यू 5, एंड कॉस 30 की जो वैल्यू है वो 0.87 है. देन वी गेट द आंसर 413 न्यूटन इंटू मीटर. लास्ट केस डायग्राम सी, ओके. उसमें हम अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं, देन वी यूज द इक्वेशन W इज इक्वल टू एफ इंटू डी. एफ यहाँ पे क्या है, ओके. एफ यहाँ पे ये केस में आपको हम अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं, दैट्स वाई वी यूज द इक्वेशन एफ की जगह पे एम जी क्या है? 15 kg, ओके, मास. एंड जी है ग्रेविटेशनल फोर्स. जी की वैल्यू है नियर अबाउट 10 मीटर पर सेकंड. तो W का इक्वेशन क्या होगा? एम जी इंटू डी. एम हियर इज 15 kg, जी इज 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, एंड डी की जो वैल्यू है 5 मीटर, एंड वी गेट द आंसर ऑफ 750 न्यूटन मीटर. तो इस तरह से आप कोई भी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लग रहा है, ओके, अकॉर्डिंग टू दैट यू कैन फाइंड आउट द वर्क. नाउ नेक्स्ट वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट थियरी, द नेम ऑफ द थियरी इज वर्क एंड वर्क डन बाय अ कॉन्स्टेंट फोर्स. वर्क एंड वर्क डन बाय अ कॉन्स्टेंट फोर्स.
यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है कांस्टेंट फोर्स। कांस्टेंट फोर्स मतलब क्या कि जो फोर्स ऑब्जेक्ट पे या सिस्टम पे लग रहा है अकॉर्डिंग टू टाइम वो चेंज होगा नहीं, अकॉर्डिंग टू टाइम वो चेंज होगा नहीं, कॉन्स्टेंटली इतना फोर्स ऑब्जेक्ट पे लगेगा। तो इस केस के लिए हमको उसका वर्क एंड वर्क डन फाइंड आउट करना है। तो सपोज यहाँ पे एक फिगर इंडिकेट की है, यहाँ पे जो पिंक कलर का पहला जो बॉक्स है उस पर हम फोर्स लगा रहे हैं। कौन से डायरेक्शन में यहाँ पे फोर्स लग रहा है? थ्रू एन एंगल नहीं है, पैरेलल टू द डिस्प्लेसमेंट फोर्स लग रहा है। तो फोर्स हम लगाएंगे तो उसकी फर्स्ट कंडीशन है, प्राइमरी कंडीशन है, ओके। उस पर हम फोर्स लगाएंगे तो यहाँ पे आपको ब्लू कलर का बॉक्स दिखाई दे रहा है वहाँ तक उसकी जो है लास्ट कंडीशन फाइनल पोजीशन तक हमको फोर्स लगाना है। तो यहाँ पे जो पिंक कलर का है वो इसकी इनिशियल कंडीशन है, उस पर फोर्स लगाया तो हमारी जो बॉक्स की फाइनल कंडीशन वो मिली वो ब्लू कलर से इंडिकेट की गई है। तो पिंक कलर से जो ब्लू कलर का जो डिस्टेंस है उसको हम बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट डी। तो यहाँ पे आप क्या देख सकते हो, एज इन शोन इन फिगर, सपोज अ ब्लॉक इज लाइंग ऑन हॉरिजॉन्टल सरफेस, व्हेन एक्टेड अपॉन अ फोर्स एफ इट विल बी अंडरगोज अ डिस्प्लेसमेंट वेक्टर डी इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स। इट इज क्लियर दैट इफ द ब्लॉक इज ट्रेवल मोर डिस्टेंस अंडर द इंफ्लुएंस ऑफ दिस फोर्स द चेंज इन द मैग्नीट्यूड ऑफ द वेलोसिटी will be more and it is v square minus v zero square is equal to 2ad। मतलब क्या कि अगर हम जो फिक्स बॉक्स पे जो स्टेडी कंडीशन में बॉक्स था उस पे फोर्स लगाएंगे तो उसकी जो वेलोसिटी है वो ग्रेजुअली इंक्रीज होगी, और ग्रेजुअली इंक्रीज होगी तो उसका जो मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, मतलब इसका इक्वेशन क्या है, वी स्क्वायर माइनस वी जीरो स्क्वायर इज इक्वल टू 2ad। व्हाट इज वी स्क्वायर? वी स्क्वायर मतलब कि ऑब्जेक्ट की जो फाइनल वेलोसिटी है वो, एंड व्हाट इज वी जीरो स्क्वायर? इनिशियल वेलोसिटी जो ऑब्जेक्ट की थी उसको हम इंडिकेट करेंगे वी जीरो स्क्वायर, देन वी स्क्वायर माइनस वी जीरो स्क्वायर इज इक्वल टू 2ad। ऑल्सो इफ मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स इज मोर देन चेंज इन द मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी विल बी मोर, डेट्स वाई वी कैन से डैट एफ इज इक्वल टू एम ए। जैसे जैसे हम फोर्स बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे उसकी जो वेलोसिटी है वो ग्रेजुअली इंक्रीज होती जाएगी, ओके। और इसको फोर्स जो है उसको हम एफ इज इक्वल टू एम ए फाइंड फॉर्मूला से उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। देन Thus the change in the magnitude of velocity is depends upon magnitudes of displacement and the magnitude of the force। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट की फोर्स लगाने से वेलोसिटी चेंज हो रही है वो दो फैक्टर पे डिपेंड कर रही है। पहला जो फैक्टर है वो मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट है, और दूसरा जो फैक्टर है वो मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स है। हम जितना अमाउंट का फोर्स लगाएंगे, फॉर एग्जाम्पल 5 न्यूटन, 10 न्यूटन, 15 न्यूटन, वैसे वैसे उसकी जो स्पीड है, वेलोसिटी है, वो चेंज होती जाएगी। सिमिलरली मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट भी उस पर अफेक्ट करेगा। इफ द फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द सेम डायरेक्शन द वर्क कैन बी डिफाइंड एज फॉलो। अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन में होगा, अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन में होगा, फॉर एग्जांपल हम एक एग्जांपल लेते हैं इसको समझने के लिए। एक फुटबॉल पड़ा है, हमने वहाँ पे जाके फुटबॉल को किक लगाया, मतलब कि जो डायरेक्शन में हमने किक लगाई उसी डायरेक्शन में बॉल जाएगा, मतलब कि उसी डायरेक्शन में बॉल को डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। तो वो कंडीशन के लिए वर्क को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? The product of magnitude of force and displacement in the direction of force during which the force act is called work. Simple, we can say that it is a product of force and displacement. That's why W, work W is equal to force into
displacement. Now you have to memorize this equation, W is equal to force into displacement. The unit of work is joule. The unit of work is joule. And what is the dimensional formula of this work? The dimensional formula is m1 l2 t raised to minus 2. ये आपको याद रखना है, 1 mark MCQ में पूछा जा सकता है, इम्पोर्टेंट है. डायमेंशनल फॉर्मूला वर्क का क्या है? m1 l2 t raised to minus 2. नाउ मूव फॉरवर्ड. चलो ये बात हमने की कि जब फोर्स पैरेलल टू डिस्प्लेसमेंट लग रहा था, मतलब कि कोई एंगल पे फोर्स नहीं लग रहा था. अभी हम बात करेंगे कि ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगेगा और वो भी कैसे लगेगा, थ्रू एन एंगल लगेगा. तो आप यहाँ पे अभी देख सकते हो फिगर है, पिंक कलर का बॉक्स है वो इसकी इनिशियल कंडीशन है, ब्लू कलर का जो बॉक्स है उसकी वो फाइनल कंडीशन है. पिंक कलर और ब्लू कलर के बॉक्स में आप डिस्प्लेसमेंट डी उसका देख सकते हो. अभी यहाँ पे पहले जो हमने बात की वो वहाँ पे फोर्स पैरेलल टू डिस्प्लेसमेंट लग रहा था, मतलब कि थीटा जीरो था. अभी कुछ एंगल पे हमको फोर्स यहाँ पे फिगर में दिखाया गया है. तो जब भी एंगल पे फोर्स लगेगा तो आपको फोर्स के दो कंपोनेंट लेने पड़ेंगे. तो यहाँ पे फोर्स इंडिकेट किया है, फोर्स का फर्स्ट एंगल है एक्स डायरेक्शन में एफ कॉस थीटा, और फोर्स का जो वाई डायरेक्शन में जो एंगल है उसको रिप्रेजेंट किया है यहाँ पे एफ साइन थीटा. तो जब भी फोर्स लगेगा थ्रू एन एंगल, यू हैव टू टेक टू कंपोनेंट ऑफ फोर्स. फर्स्ट वन इज एफ कॉस थीटा इन द डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट, एंड सेकंड वन इज एफ साइन थीटा. इन दिस केस हाउ कैन वी डिफाइन अ वर्क? इन दिस केस वी कैन डिफाइन अ वर्क एज इट इज अ प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट ड्यू टू द फोर्स एंड मैग्नीट्यूड ऑफ कंपोनेंट ऑफ फोर्स इन द डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट. मीन्स वॉट, हम इसको W को मैथमेटिकली लिख सकते हैं कि डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन वाला फोर्स का कंपोनेंट, डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन वाला फोर्स का कंपोनेंट. तो फिगर में देखो डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन वाला फोर्स का कंपोनेंट कौन सा है? एफ कॉस थीटा. सो वी कैन से दैट F की जगह पे अभी हमको यूज करना है F cos थीटा into D. तो वर्क का इक्वेशन क्या बनेगा? यहाँ पे 6.2.1 में दिखाया गया है W इज इक्वल टू F cos थीटा into D. मीन्स वॉट? F D cos थीटा. तो आपको ये इक्वेशन आपको याद रखना है. पहला कौन सा देखा हमने प्रीवियस स्लाइड में, कि फर्स्ट जब कोई एंगल नहीं होगा तब वर्क का इक्वेशन है W इज इक्वल टू F इंटू डी. जब नाउ ये कंडीशन में हमको क्या करना है, जब भी फोर्स लग रहा है थ्रू एन एंगल, इन दिस कंडीशन आपको याद रखना है वर्क डन और वर्क W इज इक्वल टू F D cos थीटा, F D cos थीटा. तो ये दो इक्वेशन आपको याद रखने हैं. आई थिंक आपको क्लियर हो गए होंगे. नेक्स्ट मूव, वर्क एंड वर्क डन बाय अ कॉन्स्टेंट फोर्स. वही थियरी में अभी यहाँ पे हमको याद रखना है, हमको अभी तो पता चल गया कि जब भी फोर्स थ्रू एन एंगल लगेगा हमें फोर्स के दो कंपोनेंट एफ कॉस थीटा एफ साइन थीटा लेना है. नाउ हियर एफ एंड डी फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट. हियर आपको क्या याद रखना है, F force and displacement is a vector quantity. F force and displacement is a vector quantity, whereas W work is a scalar quantity. मतलब क्या, work scalar quantity है, force vector quantity, as well as displacement भी vector quantity है. अगर हमको work लिखना है in terms of scalar vector form, then we can write that W, we can write that W is equal to vector F into vector D. W is equal to vector F into vector D.
Okay. Now, in this case, we have a 2 to 3 special cases. Okay. तो ये special case किस base पे है? कि यहाँ पे जो angle generate हो रहा है force और displacement के बीच में. Okay. अगर वो एंगल थीटा इज इक्वल टू जीरो है, अगर वो एंगल कितना है थीटा इज इक्वल टू जीरो है, तो वो कंडीशन में हमको क्या याद रखना है? थीटा इज इक्वल टू जीरो, थीटा इज इक्वल टू जीरो जब भी होगा तो हमको वर्क का इक्वेशन यूज करना है, डब्ल्यू इज इक्वल टू फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट. और इसमें सेकंड कंडीशन हमको याद रखनी है कि जब हम केस लेंगे ग्रेविटेशनल फोर्स का, तब क्या कि आपकी जो बॉडी है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगी, तब हमको F की जगह पे उसकी क्या लेनी है वैल्यू, F की जगह पे वैल्यू है M लेनी है, mg उसकी वैल्यू लेनी है mg एंड डिस्प्लेसमेंट डी. तो वर्क का इक्वेशन क्या होगा? W इज इक्वल टू एफ इन टू डी. जब भी ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई हो रहा होगा तब F की जगह पे हमको लेनी है mg वैल्यू. ओके, दैट्स वाई इक्वेशन क्या बनेगा? W इज इक्वल टू mg एंड डी. तब इक्वेशन होगा mg एंड डी. हियर डी इज अ मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट, m इज अ मास ऑफ ऑब्जेक्ट एंड g इज अ ग्रेविटेशनल एक्सीलरेशन. Now, second case, if, अभी थीटा क्या है? थीटा हम लेंगे पाई बाय टू, थीटा इज इक्वल टू पाई बाय टू कब होगा? When force is perpendicular to displacement, थीटा इज इक्वल टू पाई बाय टू means 90 degree, means what? Force and displacement एक दूसरे से 90 degree पे हो गए, एक दूसरे से perpendicular हो गए. In this case, what is the equation of W? We use W is equal to F cos theta into D. F cos theta into D. Here theta is equal to pi by 2. That's why we use W is equal to F cos pi by 2 into D. Now we know that cos pi by 2 value is 0. That's why we use F in bracket 0 into D. That's why F 0 0 into D. We get the answer. जीरो. मतलब हमको क्या याद रखना है? ये इक्वेशन ये इंडिकेट कर रहा है कि जब भी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होंगे, वो कंडीशन में जो वर्क डन मिलेगा उसकी वैल्यू जीरो होगी. फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब भी फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन एक दूसरे से परपेंडिकुलर होगी, उस केस में आपको वर्क की जो वैल्यू मिलेगी वो जीरो मिलेगी. नाउ मूव टुवर्ड द थर्ड केस. हियर द केस इज लाइक दैट, इफ थीटा इज इक्वल टू पाई, अब ये थीटा इज इक्वल टू पाई कंडीशन कब हमको मिलेगी? पाई मतलब 180 डिग्री. मतलब हियर फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन अपोजिट डायरेक्शन, दैट्स वाई वी यूज दिस इक्वेशन W इज इक्वल टू एफ कॉस पाई इंटू डी, एफ कॉस थीटा इंटू डी, थीटा की जगह पे पाई की वैल्यू रखेंगे तो एफ W इज इक्वल टू एफ कॉस पाई इंटू डी. नाउ कॉस पाई, वैल्यू ऑफ कॉस पाई इज इक्वल टू माइनस वन, दैट्स वाई माइनस एफ इंटू डी, वी गेट द आंसर माइनस एफ इंटू डी. अभी ये रियल लाइफ में ऐसा हमको कब देखने को मिलेगा? जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन एक दूसरे के साथ थीटा इज इक्वल टू पाई, मतलब के दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होंगी. अभी मैं इसके लिए आपको एक एग्जांपल देता हूँ. हम बाइक चलाते हैं, साइकिल चलाते हैं, कार चलाते हैं, जब भी वो मूवमेंट में होगी और हमको हम ब्रेक लगाते हैं तो जो फोर्स लगाएंगे, ओके, वो पीछे टायर पे लगेगा. मतलब कि जो फोर्स लग रहा है वो डिस्प्लेसमेंट पहले जब हो रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा. जहाँ पे जैसे कार मूव हो रही है एक्स डायरेक्शन में, तो जैसे ही हम
ब्रेक लगाएंगे तो ब्रेक का जो फोर्स है वो कहाँ लगेगा, जो मूवमेंट हो रही है उससे अपोजिट डायरेक्शन में पीछे, कार जा रही है आगे, फोर्स लग रहा है पीछे, तो 1 to 2 or 3 seconds में हमारी कार रुक जाती है। तो ये इट इज अ केस व्हेन थीटा इज इक्वल टू पाई, तो उस डायरेक्शन में वर्क हमको कितना मिलेगा, माइनस एफ इंटू डी, माइनस एफ डी, डब्ल्यू इज इक्वल टू माइनस एफ डी। नाउ मूव, अभी जो हमने तीन केस देखे, पहले केस हमने देखा कि जब थीटा इज इक्वल टू जीरो था, दूसरा केस देखा जब थीटा इज इक्वल टू पाई बाय टू था, तीसरा केस हमने देखा जब थीटा इज इक्वल टू पाई था। मतलब कि हमारा इस तीनों केस को हम अगर डिवाइड करें तो एक है थीटा की जो वैल्यू है जीरो से लेके पाई बाय टू तक, और दूसरी जो कंडीशन है वो कहाँ से, थीटा इज इक्वल टू पाई बाय टू से लेकर पाई तक। तो यहाँ पे हमको देखना है इफ एंगल थीटा इज इन बिटवीन जीरो टू पाई बाय टू। इन दिस केस द वैल्यू ऑफ कॉस थीटा इज पॉजिटिव, तो ये आपको याद रखना है, इस केस में कॉस थीटा की जो वैल्यू होगी वो कैसी होगी, वो वैल्यू होगी पॉजिटिव, एंड वर्क डन इज कंसिडर टू बी पॉजिटिव, कॉस थीटा की वैल्यू भी पॉजिटिव होगी और इससे मिलने वाला जो आंसर है वर्क डन का वो भी हमको पॉजिटिव में मिलेगा। दूसरा जो केस है उसमें थीटा की जो वैल्यू है वो पाई बाई टू से पाई के बीच में, तो पाई बाई टू के और पाई के बीच में जब भी थीटा की वैल्यू होगी तो कॉस थीटा का जो आंसर मिलेगा वो हमको मिलेगा नेगेटिव, कॉस थीटा की वैल्यू नेगेटिव मिलेगा और वर्क डन भी हमको नेगेटिव मिलेगा। ओके, तो ये आपको दो जो चीज़ मैंने बोली वो याद रखनी है, क्या है, थीटा की जो वैल्यू है जीरो से लेके पाई बाय टू के बीच में आएगी तो कॉस थीटा की वैल्यू आपको लेनी है पॉजिटिव, और अगर जो थीटा की जो वैल्यू है वो पाई बाय टू से पाई के बीच में आएगी तो कॉस थीटा का आंसर मिलेगा नेगेटिव और उससे मिलने वाला वर्क डन भी नेगेटिव होगा। हियर इफ द फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द सेम डायरेक्शन, प्रेजेंस ऑफ सम अदर फोर्स इज इंडिकेट, ये आपको याद रखना है कि अगर फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में होंगे तो वो क्या हो इंडिकेट कर रहा होगा कि वहाँ पे दूसरा फोर्स भी वहाँ पे मौजूद होगा। इट और दूसरा केस उसमें इट इज़ ऑल्सो पॉसिबल दैट बॉडी माइट हैविंग इनिशियल वेलोसिटी, ओके, कि जब भी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन में हमको मिलेगा तो उसमें वो दो केस पॉसिबल है, फर्स्ट वन कि वहाँ पे दूसरा कोई फोर्स मौजूद हो सकता है, और दूसरा के कि जब ऑब्जेक्ट के पास कुछ इनिशियल वेलोसिटी पहले से होगी, तो इसमें दो केस पॉसिबल हो सकते हैं। तो ये चीज़ आपको लिए इम्पोर्टेंट है, एमसीक्यू में आपको पूछा जा सकते हैं। ओके नाउ, तो अभी हमने अब तक जो बात की वो बात की कि वर्क और वर्क डन क्या है, कोई पैरेलल फोर्स लग रहा है तो वो कंडीशन में हम वर्क डन कैसे फाइंड आउट करेंगे, कोई एंगल थ्रू वर्क फोर्स लग रहा है तो उस केस में हम वर्क डन कैसे फाइंड आउट करेंगे, मतलब कि जो वर्क का हमने जो बेसिक थिंग उसके बारे में अभी हमने डिस्कस कर लिए, अभी हम उसके बेस पे एग्जांपल, उसके बेस पे एग्जांपल अभी सॉल्व करेंगे। तो पहले हम क्वेश्चन को बराबर समझेंगे, ओके, उसके बाद सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन पढ़ते हैं, व्हेन फोर्स 3 to 1 newton, यहाँ पे फोर्स कितना लग रहा है, यहाँ पे फोर्स दिया हुआ है 3 to 1 newton, 3 to 1 newton मतलब के एक्स डायरेक्शन में जो फोर्स लग रहा है वो है 3 i cap, वाई डायरेक्शन में 2 j cap एंड जेड डायरेक्शन में 1 k cap न्यूटन फोर्स लग रहा है। ऑन अ बॉडी एंड डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉडी इन डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस इज 5 meter, तो यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट दिया है, डिस्प्लेसमेंट कितना मिला है, 5 meter हमको मिला है। तो ये केस में जो गिवन डेटा है पहले लिख लेंगे, गिवन डेटा यहाँ पे कौन से है, डी दिया है एक्स डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट मिला है 5
एक्स डायरेक्शन में, मतलब कि उसकी वेक्टर क्वांटिटी लिखे फाइव आई कैप, एक्स डायरेक्शन है इसलिए लिखा फाइव आई कैप। अभी इसके लिए वर्क का इक्वेशन यूज करेंगे, हम जानते हैं वर्क स्केलर है, दैट्स वाई डब्ल्यू ही लिखा, और डब्ल्यू इज इक्वल टू वेक्टर एफ इंटू वेक्टर डी। अभी वेक्टर एफ की जो वैल्यू है वो हमको मिली है 3, 2 and 1, मतलब 3i कैप प्लस 2j कैप प्लस 1k कैप। डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू है 5i कैप। चलो तो हम जानते हैं आई कैप इंटू आई कैप 1 होता है, आई कैप इंटू जे कैप 0, आई कैप इंटू के कैप की वैल्यू 0। तो सिर्फ यहाँ पे हमको कौन सा आंसर मिलेगा, 3i कैप इंटू 5i कैप, 3 × 5 = 15। एंड वर्क का जो यूनिट है वो आपको मालूम है, वो है जूल। तो आपको इस तरह से वैल्यू W की जो वैल्यू है, मतलब कि वर्क की जो वैल्यू है, वर्क डन की जो वैल्यू है, वो 15 जूल आपको मिलेगी। ओके, नेक्स्ट सेकंड एग्जांपल देखते हैं, पहले क्वेश्चन को समझते हैं और बाद में उसका सॉल्यूशन करते हैं। अभी यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, नटवर लाल्स बाइसिकल गेट्स ड्रैग्ड ऑन अ रोड थ्रू अ डिस्टेंस ऑफ 10 मीटर बिफोर इट स्टॉप। मतलब क्या, नटवर लाल की बाइसिकल है, ओके, ब्रेक लगाने के बाद 10 मीटर वो मूव हो रही है। ड्यूरिंग दिस अ फ्रिक्शनल फोर्स ऑफ 200 न्यूटन एक्ट ऑन अ बाइसिकल इन द डायरेक्शन अपोजिट टू अ मोशन बाय द रोड। तो वो केस में यहाँ पे क्या लिख दिया है कि 200 न्यूटन का फोर्स उसकी जो डायरेक्शन ऑफ मोशन है उसके अपोजिट में लग रहा है। देन फाइंड आउट फर्स्ट द वर्क डन बाय द फ्रिक्शनल फोर्स ऑन द बाइसिकल। वर्क डन फाइंड आउट करना है बाइसिकल पे, बाइसिकल ने कितना वर्क डन किया, वो वर्क डन बाय द फ्रिक्शनल फोर्स ऑन द बाइसिकल, ओके, वो फाइंड आउट करना है। सेकंड वर्क, वर्क डन बाय द बाइसिकल ऑन द रोड। तो यहाँ पे दो चीज हमको फाइंड आउट करनी है। पहली जो चीज हमको फाइंड आउट करनी है वो क्या है, फाइंड आउट द वर्क डन बाय द फ्रिक्शनल फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स ऑन द बाइसिकल, और सेकंड फाइंड आउट करना है वर्क डन बाय बाइसिकल ऑन द रोड। तो यहाँ पे पहले हम यहाँ पे पहली केस की बात करेंगे, उसके बाद सेकंड केस की बात करेंगे। तो पहली जो फाइंड आउट करना है, क्या फाइंड आउट करना है, फ्रिक्शनल फोर्स, वर्क डन बाय द फ्रिक्शनल फोर्स ऑन द बाइसिकल फाइंड आउट करना है। तो पहले यहाँ पे गिवन डेटा लिखते हैं। यहाँ पे गिवन डेटा में हमको दिया है कि जो फोर्स लग रहा है वो साइकिल की मूवमेंट से अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, दैट्स वाई वी यूज थीटा इज इक्वल टू पाई, वी यूज थीटा इज इक्वल टू पाई। हमको मालूम है जो वर्क का जो इक्वेशन है, वर्क डन का जो इक्वेशन है, डब्ल्यू इज इक्वल टू एफ इंटू डी कॉस थीटा। यहाँ पे हमको एफ की जो वैल्यू है वो दी गई है 200 न्यूटन, तो एफ की जगह पे 200 लिखा, ओके, डी डिस्प्लेसमेंट 10 दिया है तो 200 × 10। अभी यहाँ पे कॉस थीटा की जगह पे हम यूज़ करेंगे कॉस पाई, कॉस पाई की जो वैल्यू है वो है -1, वो है -1। तो क्या होगा, डब्ल्यू इज इक्वल टू एफ डी कॉस थीटा, मतलब 200 × 10 × -1 इज इक्वल टू -2000 जूल, -2000 जूल। तो ये हमको पहला जो क्वेश्चन है उसका आंसर मिल गया। वे सेकंड क्वेश्चन क्या है, वर्क डन बाय द बाइसिकल ऑन द रोड, ओके, कि बाइसिकल ने रोड पे कितना वर्क डन किया वो फाइंड आउट करना है। तो हम न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन पढ़ चुके हैं मोशन वाले चैप्टर में, तो हमको मालूम है अकॉर्डिंग टू द न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन द बाइसिकल, द बाइसिकल एक्सर्ट इक्वल एंड अपोजिट फोर्स ऑन द रोड, बाइसिकल एक्सर्ट इक्वल एंड अपोजिट फोर्स ऑन द रोड। जितना फोर्स रोड बाइसिकल पे लगाया गया उतना ही बाइसिकल रोड पे लगाएगी अकॉर्डिंग टू द न्यूटन्स थर्ड लॉ, बट द रोड डज नॉट गेट डिस्प्लेस ड्यू टू दिस फोर्स। साइकिल कितना भी फोर्स लगा रहे लेकिन रोड का कुछ डिस्प्लेसमेंट हमको मिल नहीं रहा है,
दैट्स व्हाई वी कैन से दैट वर्क डन बाय द साइकिल इज जीरो। तो हम क्या कहेंगे, वर्क डन बाय द बाइसिकल ऑन द रोड इज जीरो। नेक्स्ट मूव फर्दर, एग्जाम्पल थ्री, यह इम्पोर्टेंट है। पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, बाद में फिगर में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। यहाँ पे फिगर एक दी गई है, फिगर है 6.3। अ ब्लॉक लाइंग ऑन अ रफ हॉरिजॉन्टल सरफेस इज डिस्प्लेस्ड थ्रू अ डिस्टेंस डी बाय अ फोर्स वेक्टर एफ एक्टिंग एट एन एंगल थीटा विथ हॉरिजॉन्टल। तो यहाँ पे जो येलो कलर का जो बॉक्स है उस पर फोर्स लग रहा है, जो फोर्स लग रहा है वो थ्रू एन एंगल लग रहा है, एंगल है थीटा। जब भी एंगल थीटा यूज़ होगा, हमको यूज़ करने हैं उसके दो फैक्टर, एफ कॉस थीटा और एफ साइन थीटा। एफ कॉस थीटा डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में लगेगा, एफ साइन थीटा वो उसके परपेंडिकुलर लगेगा। एफ कॉस थीटा और एफ साइन थीटा फोर्स के दो एंगल हमको मिले। अभी नेक्स्ट क्या लिखा है, इफ़ म्यू इज़ द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द ब्लॉक एंड द सरफेस फाइंड आउट द वर्क डन। तो यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स ब्लॉक और जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है उन दोनों के बीच में जो फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, मतलब कि यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। यू हैव टू फाइंड आउट द वर्क डन एंड द मास ऑफ द ब्लॉक इज एम। यहाँ पे जो ब्लॉक दिया गया है उसका जो मास है वो है कैपिटल एम। चलो तो हम पहले मैं आपको फिगर समझाता हूँ, बाद में हम सॉल्यूशन करेंगे। यहाँ पे इनिशियल कंडीशन येलो है, ब्लॉक की है इनिशियल कंडीशन, उसको हम फोर्स लगाएंगे थ्रू एन एंगल थीटा। तो फोर्स के दो कंपोनेंट मिलेंगे, एफ कॉस थीटा और एफ साइन थीटा। अभी उसकी जो ब्लॉक को हम फोर्स लगाएंगे तो ये जो ब्लू कलर का बॉक्स है वो उसकी फाइनल कंडीशन है। फिगर में नीचे डिस्प्लेसमेंट दिखाया है, येलो ब्लॉक से ब्लू ब्लॉक तक फोर्स लगाने से डिस्प्लेसमेंट हमको मिला है। अभी यहाँ पे जो ब्लॉक है येलो उसका कुछ मास होगा, मास दिया है कैपिटल एम, तो वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मास लग रहा है, वो कितना है एम इंटू जी। ओके, तो वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। उसके अपोजिट डाउनवर्ड डायरेक्शन में उसका मास लग रहा है उसके अपोजिट नॉर्मल फोर्स लगेगा। जो नॉर्मल फोर्स लगता है उसको हम एन से इंडिकेट करेंगे। तो जो वेट है उसके अपोजिट नॉर्मल फोर्स लगेगा, उसको हम एन से रिप्रेजेंट किया है। ओके, और जहाँ पे फोर्स लग रहा है उसके अपोजिट हमको फ्रिक्शनल फोर्स मिलेगा। जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में हमको फ्रिक्शनल फोर्स को हम रिप्रेजेंट करेंगे स्मॉल एफ से। ओके, लग रहा है। तो हम फिर से फिगर कंप्लीटली समझ लेते हैं। येलो कलर उस बॉक्स की इनिशियल कंडीशन है, ब्लू कलर बॉक्स की फाइनल कंडीशन है। येलो कलर और ब्लू कलर के बीच में हमको डिस्प्लेसमेंट मिला है, डिस्प्लेसमेंट हमको फोर्स लगने से मिला है, फोर्स थीटा एंगल से लग रहा है। फोर्स के दो कंपोनेंट मिलेंगे, एफ कॉस थीटा और एफ साइन थीटा। एफ कॉस थीटा की एंगल एक्स डायरेक्शन में है, एफ साइन थीटा की डायरेक्शन वाई है। ओके, तो और जो मूवमेंट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, उसके अपोजिट फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, उसको एफ से रिप्रेजेंट किया है। तो हमको मालूम है, मैथ्स में हम करते हैं कि ये आपकी पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन है, ये आपकी नेगेटिव एक्स डायरेक्शन है, ये आपकी पॉजिटिव वाई डायरेक्शन है, ये आपकी नेगेटिव वाई डायरेक्शन है। तो आप देखोगे तो एक्स पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में कितने फोर्स लग रहे हो, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में एफ कॉस थीटा लग रहा है। देखो एफ कॉस थीटा एक्स पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में लग रहा है, जबकि नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में कौन सा फोर्स लग रहा है, नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स स्मॉल एफ लग रहा है। वैसे ही पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में एफ साइन थीटा लग रहा है एज वेल एज नॉर्मल लग रहा है, तो ये पॉजिटिव वाई एक्सिस में एन प्लस एफ साइन थीटा लग रहा है। अभी नेगेटिव वाई डायरेक्शन में कौन सा फोर्स लग रहा है, जो उसका बॉक्स का जो वेट है कैपिटल एम इंटू जी। ओके,
वो लग रहा है। अभी हम इसके लिए सॉल्यूशन करेंगे। चलो, जो मैंने आपको समझाया उसके लिए हमने एक फ्री बॉडी डायग्राम इंडिकेट किया है। फ्री बॉडी डायग्राम मतलब कि जो फोर्स लग रहा है और जो भी फोर्स और दूसरे कंपोनेंट है उतने ही हम फिगर में इंडिकेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट के ऊपर फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स एफ है। ओके, एक्स डायरेक्शन के कंपोनेंट है एफ कॉस थीटा, नेगेटिव एक्स डायरेक्शन के कंपोनेंट है फ्रिक्शनल फोर्स एफ। वी नो दैट एफ इज इक्वल टू म्यू इनटू एन। अभी जो पॉजिटिव वाई डायरेक्शन के कंपोनेंट है एन प्लस एफ साइन थीटा, वैसे ही यहाँ पे जो कंपोनेंट है नेगेटिव वाई डायरेक्शन में उसका है वेट मतलब कि एम जी। तो हम एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन के कंपोनेंट को कंपेयर कर सकते हैं, मतलब कि एक्स का पॉजिटिव इज इक्वल टू एक्स का नेगेटिव, वाई का पॉजिटिव कंपोनेंट इज इक्वल टू वाई का नेगेटिव कंपोनेंट। तो हम करें कैसे करेंगे, एज देयर इज नो डिस्प्लेसमेंट वाई डायरेक्शन, तो वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कुछ भी नहीं है, जो भी डिस्प्लेसमेंट हमको मिल रहा है वो एक्स डायरेक्शन में है। तो हम कंपेयर करेंगे ये दो कंपोनेंट एन प्लस एफ साइन थीटा, एन प्लस एफ साइन थीटा इज इक्वल टू ये एम जी इज इक्वल टू एम जी। तो हम क्या लिखेंगे, एन इज इक्वल टू एम जी एफ साइन थीटा, लेफ्ट साइड से राइट साइड आएगा तो एन इज इक्वल टू एम जी माइनस एफ साइन थीटा, उसको इक्वेशन वन लिख देते हैं। अभी यहाँ पे क्या लिखा है, द फोर्स रिस्पॉन्सिबल इन हॉरिजेंटल डिस्प्लेसमेंट इज, जो हॉरिजेंटल डायरेक्शन के लिए जो फोर्स रिस्पॉन्सिबल है वो क्या है कि एक तो एक्स डायरेक्शन में एफ कॉस थीटा, और उसको कौन अपोज कर रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स एफ इज इक्वल टू म्यू एन, तो हमने लिखा एफ कॉस थीटा। अगर उसको सपोर्ट करता तो प्लस लिखते, यहाँ पे अपोज कर रहा है मतलब यहाँ पे साइन ली है माइनस, तो एफ कॉस थीटा माइनस म्यू एन। चलो, तो एफ कॉस थीटा, अभी हमको इक्वेशन वन में एन की वैल्यू मिली है। इक्वेशन वन में एन की वैल्यू क्या है, एम जी माइनस एफ साइन थीटा। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, एम एन के लिए वैल्यू लिखेंगे एम जी माइनस एफ साइन थीटा फ्रॉम इक्वेशन वन। डेट्स वाई वी गेट द वैल्यू ऑफ वर्क। वर्क क्या है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इन ब्रैकेट एफ कॉस थीटा म्यू एम। वर्क का इक्वेशन क्या है, वर्क इज इक्वल टू फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पे जो हमको वैल्यू मिली वो किसकी वैल्यू है, फोर्स की वैल्यू है, इंटू ये जो डी है उसको हम उसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो क्या मिला, एफ कॉस थीटा माइनस म्यू एम जी माइनस एफ साइन थीटा, ये फोर्स की वैल्यू है, इंटू डी। डेट्स वाई वी गेट द आंसर ऑफ वर्क, एफ कॉमन निकाला कॉस थीटा प्लस म्यू साइन थीटा माइनस म्यू एम जी ब्रैकेट ओवर इंटू डी। तो हमारा जो फाइनल आंसर है वो हमको मिल गया एफ इन ब्रैकेट कॉस थीटा प्लस म्यू साइन थीटा माइनस म्यू एम जी इंटू डी। तो ऐसे आपको कोई भी क्वेश्चन अभी दिए जाएंगे तो आप इजीली उसको अभी सॉल्व कर सकते हो। तो अब तक हमने जो पढ़ा ये लेक्चर में उसकी समरी, मतलब कि इम्पोर्टेंट इसमें से जो पॉइंट है, ध्यान में रखने वाली जो भी बाबत है उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। द फर्स्ट पॉइंट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ वर्क इन फिजिक्स इज डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्मल कॉन्सेप्ट ऑफ वर्क। जो रूटीन लैंग्वेज में हम वर्क का मीनिंग निकालते हैं उससे फिजिक्स लैंग्वेज में जो वर्क का जो मीनिंग है वो स्पेसिफाइड है, स्पेसिफिक है। सेकंड वन, द प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ द डिस्प्लेसमेंट ड्यूरिंग द एक्शन ऑफ फोर्स एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ कंपोनेंट ऑफ द फोर्स इन द डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट इट इज नोन एज वर्क। द यूनिट ऑफ वर्क इज जूल एंड इट्स डायमेंशनल फॉर्मूला इज m1L2T^-2। तो इसमें वर्क की डेफिनेशन है, वर्क का यूनिट जूल है और वर्क की डायमेंशनल फॉर्मूला है, ओके, वो m1L2T^-2। थर्ड पॉइंट, इफ़ द एंगल इज बिटवीन फोर्स एंड द डिस्प्लेसमेंट इज थीटा, यह जो हमने इम्पोर्टेंट
पॉइंट है कि जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल थीटा होगा, अगर वो थीटा इज इक्वल टू जीरो होगा तो वर्क डन मिलेगा एफ इंटू डी। अगर थीटा की वैल्यू पाई बाई टू होगी तो वर्क मिलेगा जीरो। अगर थीटा की वैल्यू पाई है तो वर्क मिलेगा माइनस एफ डी। मीन्स वॉट, इफ थीटा इज एक्यूट एंगल, इफ थीटा इज एन एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल मतलब लेस देन 90, अगर थीटा की जो वैल्यू है वो लेस देन 90 होगी, देन वर्क इज पॉजिटिव एंड वर्क इज डन बाय द फोर्स ऑन द बॉडी। तो हम इसको क्या बोलेंगे, थीटा की वैल्यू एक्यूट होगी मतलब कि 90 डिग्री से कम होगी, तो जो वर्क मिलेगा वो पॉजिटिव मिलेगा, ओके। और वर्क इज डन बाय द फोर्स, तो फोर्स की वजह से वर्क हमको कुछ ना कुछ मिलेगा, वो ऐसा इंडिकेट कर रहा है। अगर थीटा इज ऑब्ट्यूज एंगल मतलब कि थीटा 90 डिग्री से ज़्यादा है, तो वो केस में हम क्या बोलेंगे, वर्क इज अ नेगेटिव। तो वो केस में जब भी थीटा की वैल्यू ऑब्ट्यूज एंगल मिलेगी मतलब कि ग्रेटर देन 90 डिग्री, तो वर्क जो मिलेगा वो नेगेटिव मिलेगा, और वर्क इज डन बाय द बॉडी अगेंस्ट द फोर्स। तो वो केस में जो वर्क मिलेगा, ओके, वो फोर्स की डायरेक्शन से अपोजिट डायरेक्शन में होगा। आई होप आपको इतना समझ में आ गया है। नेक्स्ट लेक्चर में फिर से मिलेंगे। गुड बाय।